ஸ்ரீ குருப்போ நம. ஸ்ரீமான் வெங்கடநாதாரிய கவிதார்க்கிக கேசரி வேதாந்த ஆச்சாரிய வரியோமே சந்நிதத்தாம் சதாஹிருதி. ரகுவீரகத்யஸ்தா பங்கதிஹ சுந்தரகாண்டமதிகிருத்ய ஏஷா வர்த்ததே. அபார பாராவார பரிகாபரிவ்ருத பரபுர தவ தஹன ஜவன பவனபவ கபிவர பரிஷ்வங்கபாவித சர்வஸ்வதான. வயமதுனா ஸ்ரீமத் ராமாயணே சுந்தரகாண்டாந்தர்கததயா முக்கிய கட்டாஹ கே இதி சர்ச்சாயாம் ஸ்மஹ. பூர்வதனபாகே தாவத் ஹனுமதஹ சாகரோல்லங்கனம் லங்காநகர பிரவேசஹ இதி அம்சத்வயம் திருஷ்டம். தத்ராபி ஹனுமான் சாகரோல்லங்கனானந்தரம் ஆத்மனஹ ரூபம் அத்யந்த லகுரூபேண பரிவர்த்திய அணிமானாமசக்த்யா கஷ்சன வனபிடாலவத் ஆத்மானம் பரிவர்த்திய லங்காநகரே பிரதம பிராகாரே பிரவிஷதி இதி பர்யந்தம் திருஷ்டம். தத்ர தேன லங்கிணி திருஷ்டா தாமபி ஹத்வா அக்ரே சரதி ஹனுமான் இதி பர்யந்தம் திருஷ்டம் அஸ்மாபிஹ. ஏவமதுனா சீதான்வேஷண பிரக்ரியா ஆரபதே. தஸ்மாத் பிரதம பிராகாராத் ஆரம்பிய ஹனுமான் பிரத்யேகம் பிராகாரம் அதிக்ரம்ய தத்ரஸ்த கிருஹாணி காணி கேஷாம் கேஷாம் கிருஹாணி ஏதானி சர்வம் பரீக்ஷதி. தத்ர அக்ரே புஷ்பக சந்தர்ஷனம் இதி உபாம்சஹ வர்த்ததே. அர்த்தாத் யதி சீதான்வேஷணம் ஏகோ அம்சஹ இதி ஸ்வீக்ரியதே தர்ஹி தத்ர புனஹ புஷ்பகசந்தர்ஷனம் ராவணபத்னீனாம் பிரேக்ஷணம் மந்தோதரியாம் சீதாவத் புத்தி ஹனுமதஹ நிர்வேதஹ சிஞ்சுபாவ்ருக்ஷமூலே அந்ததோ கத்வா சீதா சந்தர்ஷனம் இதி உபாம்சாஹ இதி வத் ஸ்வீகிருத்ய அஸ்மாபிஹ அதுனா அஸ்மின் பாகே சர்ச்சதே. ஆதௌ புஷ்பகசந்தர்ஷனம். குபேராய விஸ்வகர்மணா உபாயினீகிருதம் இதம் விமானம் புஷ்பகம் இதி. இதஞ்ச விமானம் அதுனா ராவண சகாஷே வர்த்ததே லங்காயாம். தஸ்ய சந்தர்ஷனம் கரோதி ஹனுமான். கீதிருஷமிதம் விமானம் தஸ்ய பிரபாவக்கஹ இத்யாதி அம்சேஷு ஸ்ரீமத் ராமாயணே அநேகே விஷயாக உக்தாக. வஸ்துதஸ்து அஷ்டம சர்கஹ சம்பூர்ண சர்கஹ அஷ்டஸ்லோகமிதஹ புஷ்பக வர்ணனே ஏவ பிரவர்த்ததே. உதாரணார்த்தம் ஏகம் ஸ்லோகம் பஷ்யாமஹ. சப்தம சர்கே சுந்தரகாண்டே சப்ததம ஸ்லோகாயம். நாரீ பிரவேகைரிவதீப்யமானம் தடித்பிரம்போதவதர்ச்சியமானம் ஹம்ச பிரவேகைரிவ வாஹ்யமானம் ஸ்ரீயாயுதம் கே சுக்ருதாம் விமானம் சுக்ருதாம் விமானம் இதம் ஸ்ரீயாயுதம். அர்த்தாத் தத்ர விமானே லக்ஷ்மியாஹ மூர்த்தி வர்த்ததேதி. நாரீ பிரவேகைரிவ தீப்யமானம் பிரவேகசப்தேன அத்ர சிரேஷ்டஹ இதி கிராஹ்யஹ அர்த்தஹ. நாரி பிரவேகைரிவ தீப்யமானம் நாரிஷு ஸ்திரீஷு சிரேஷ்டாஹ யாஹ பவந்தி தாயிர்வ தீப்யமானம் ஜோதிர்மயம் தட்டித்பிர் அம்போத அம்போதவத் அர்ச்சியமானம் தட்டித் தட்டித் சப்தேன வித்யுத் ஆகாஷே அம்போதஹ நாம மேகஹ மேகஹ யதா வித்யுல்லதாபிஹ ஆவ்ருத்தோ பவதி தத்வத் அர்ச்சியமானம் ஹம்சப்ரவைகைரிவ வாஹ்யமானம் ஹம்சாஹ டயந்தே தே யதா ஹம்சஸ்ரேஷ்டைஹ யதா டயனம் குருதே தத்வத் வாஹ்யமானம் ஸ்ரீயாயுதம் கே சுக்ருதாம் விமானம் தேவானாம் இதம் விமானம் இத்தியர்த்தம்.
एवञ्च एतादृशविमानं यत्र दृष्टं हनुमता तत्र कथञ्चित् तत्र अवरोहणम् आरोहणं कर्तव्यं मया पुष्पकं दृष्टम् इति केवलम् उच्यते चेत् को लाभः दृष्टं चेत् तत्र आरोहणं कृतं वा इति पृच्छते मित्रैः अतः तत्र विमाने आरोहणं कर्तव्यम् इति धिया आरोहति महाकपिः तदुक्तं नवमसर्गे सुन्दरकाण्डे ऊनविंशतितमश्लोकः कूटाकारैर्वराकारैर्विविधैः समालङ्कृतं विमानं पुष्पकं दिव्यम् आरुरोह महाकपिः दिव्यं विमानं पुष्पकम् आरुरोह महाकपिः एवं हनुमतः पुष्पकारोहणम् उक्तं ततः परं हनुमान् पुष्पकादवतीर्य नगरे अग्रे सरति विविधाः राजमार्गाः अत्यन्तशोभया विद्यमानाः राजप्रासादाः रावणपत्नीनां गृहाणि तत्सर्वं दृष्ट्वा अग्रे सरति रावणपत्नीजनाः याः सन्ति ताः सर्वाः अपि प्रसुप्ताः अधुना ते कथं प्रसुप्ताः तेषां रूपाणि कीदृशाणि इत्यादिकं सर्वं वर्णयति वाल्मीकिः मूलरामायणे तत्सर्वम् अस्माकम् अप्रकृतमधुना अतः अग्रे रावणप्रासादमेव गच्छति हनुमान् तत्र रावणस्य पार्श्वे प्रसुप्ता वर्तते मन्दोदरी तां मन्दोदरीं दृष्ट्वा हनुमान् इयं सीता स्यात् इति अनुमिनोति सतां दृष्ट्वा महाबाहुर्भूषितां मारुतात्मजः तर्कयामास सीतेति रूपयौवनसम्पदा एषा मन्दोदरी भूषिता आभरणैः भूषिता एषा मारुतात्मजः तेन दृष्टा एषा तर्कयामास सीतेति सीता स्यात् इति तर्कयामास रूपयौवनसम्पदा रूपयौवनसम्पदा मन्दोदरी प्रायशः सीतायाः समवयस्का स्यात् आभरणैः भूषिता अपि वर्तते एषा सीता स्यात् इति अनुमिनोति हनुमान् तस्य आनन्दस्य सीमा एव नास्ति यतोहि यदभिलक्ष्य तेन समुद्रलङ्घनं कृतम् एतावद्दूरम् आगतं वर्तते एवं सुलभलभ्यं भवति इति प्रायशः तेन न ऊहितं स्यात् किन्तु अयं भ्रमः इति अचिरादेव ज्ञास्यति सः किन्तु तत्क्षणे यदा तेन एषा सीता स्यात् इति तस्य मनसि वितर्कितं तदानीं तस्य स्वभावः वस्तुतस्तु अयं वानरः वानराणां स्वभावः कश्चन वर्तते यदि अत्यन्तसन्तोषः प्रकटनीयश्चेत् तेषां स्वभावः भिन्नः भवति अत्र तादृशस्वभावः एव उक्तः अस्फोटयामास चुचुम्बपुच्छं ननन्दचिक्रीडजगौ जगाम स्तम्भानरोहन्निपपातभूमौ निदर्शयन् स्वां प्रकृतिं कपीनां स्वां कपीनां प्रकृतिं प्रदर्शयन् किं कृतं तेन अस्फोटयामास चुचुम्बपुच्छं पुच्छं चुम्बति हरिः अत्यन्तभावावेशे यदा भवति तत्संविभक्तुं तत्सविधे न कोऽपि वर्तते प्रायशः अन्यः कपिः तत्र स्यात् तत्र अन्या काचिर्गतिस्स्यात् किन्तु अन्यः न कोऽपि वर्तते अस्य आनन्दस्य सन्तोषस्य संविभागाय अत एव स्वपुच्छमेव अन्यः कश्चन वर्तते इति मत्वा
चुचुम्बपुच्छं ननन्दचिक्रीडजगौ जगाम। स्तम्भम् आरोहति सः, तत्रैव निपतति च भूमौ। एवं निसर्गतया हरीणाम् अर्थात् कपीनां यः स्वभावः भवति स स्वभावः प्रदर्शितः। अयं कश्चन स्वरसः अंशः अत्र, किन्तु अचिरादेव अयं भावोद्वेगः मिथ्यारूपः, एषा सीता भवितुं नार्हति इति युक्तिपर्यालोचनेन तं चिन्तनं निर्वर्तयति हनुमान्। न रामेण वियुक्ता सा स्वप्तुमर्हसि भामिनी, न भोक्तुं वाप्यलङ्कर्तुं न पानमुपसेवितुं नान्यं नरमुपस्थातुं सुराणामपि च ईश्वरं, न हि रामसमः कश्चित् विद्यते त्रिदृशेष्वपि अन्येयमिति निश्चित्य पानभूमौ चचारसः। एषा अधुना या रावणपार्श्वे प्रसुप्ता वर्तते, एषा अत्यन्तसुन्दरी, किन्तु रावणपार्श्वे सा सीता स्वप्तुं नार्हति। एवञ्च एवम् अलङ्कृत्य पानसेवनं कृत्वा च अवश्यं सीता न स्यात्, यतोहि अनेन रामः दृष्टः, कीदृशोऽयं पुरुषः रामः। तस्य पत्नी अधुना रावणस्य पार्श्वे अलङ्कृता पानसेविता च वर्तते। एवमिदं सर्वं कर्तुं सिद्धा सीता अवश्यं न स्यात्। इयम् अन्या काचित् तरुणी इति वितर्कयति। एवं सर्वत्र गत्वा सर्वाणि गृहाणि दृष्ट्वा तत्रस्थराक्षसीनां प्रेक्षणेन अत्यन्तसन्त्रस्तः, सीता अधुनापि प्राप्ता न इति विचिन्तयन् सः अत्यन्तं निर्वेदमनुभवति। एवं निराशाग्रस्तः निर्विण्णः हनुमान् एकत्र उपविश्य, यदि अहं सीताम् अन्विष्य तां प्राप्य तस्याः वार्ता का इति वक्तुं न प्रभवामि, अथवा सीता न प्राप्ता इति विषयः एव तत्र गत्वा रामं प्रति निवेदयामि, तस्य परिणामः कीदृशः स्यात् इति एकक्षणम् उपविश्य चिन्तयति। एकस्य अनन्तरम् अन्यत् इति भावानां तरङ्गः, तर्कवितर्कानां परम्परैव तत्र प्रचलति। अस्माकं जीवनेपि एतादृश अनुभवः अनिवार्यः। यद्विषये अस्माकं सफलता अपेक्षते, यदि स विषयः दूरं गतः अथवा विलम्बायते तर्हि अस्माकं मनसि अपि एतादृशभावाः अनिवार्याः। अधुना इदं सम्भवति चेत् ततः परं किं सम्भवेत्, तदाधारीकृत्य ततः परं किं सम्भवेत् इति विचाराणां परम्परैव प्रचलति। यत्र मूलभूतः प्रथमांशः एव न सफलीभूतः, तत्र अन्यान्य अंशानां का गतिः इति चिन्तनं न क्रियते अस्माभिरपि। तद्वत् तादृशभावावेशे कीदृशविचाराः मनसि आगच्छन्ति इत्ययम् अंशः अनुभवेन प्राप्तुं योग्यः अस्माकं मानवजीवनेपि। अत एव हनुमतः निर्वेदः कथं सः प्रकटयति इत्यस्मिन् विषये विचाराणां काचित् परम्परा एव हनुमता चिन्त्यते। यदि सीतामदृष्ट्वा अहं वानरेन्द्रपुरीमितः गमिष्यामि, ततः को मे पुरुषार्थो भविष्यति, मम इदं लङ्घनं व्यर्थं सागरस्य भविष्यति, प्रवेशश्चैव लङ्कायाः राक्षसानां च दर्शनं, किं मां वक्षति सुग्रीवो हरयो वा समागतः, किष्किन्धा समनुप्राप्तं तौ वा दशरथात्मजौ। यदि अहं सीताम् अदृष्ट्वा वानरेन्द्रपुरीम् इतः गमिष्यामि तर्हि किं वा भवति, ततः को मे पुरुषार्थो भविष्यति, एतावत् दूरमागत्य मया किं साधितमिव भविष्यति
इति चिन्तयति। एवञ्च मम इदं लङ्घनं व्यर्थं सागरस्य भविष्यति, सागरस्य लङ्घनं यत् कृतं मया तत्सर्वं व्यर्थं, किं मां वक्षति सुग्रीवो हरयो वा समागतः किष्किन्धां समनुप्राप्तं तौ वा दशरथात्मजौ दशरथात्मजौ रामलक्ष्मणौ। तौ सीता न दृष्टा इति श्रुत्वा रामस्य प्रतिक्रिया का भवति इति ऊहां करोति हनुमान्। गत्वा तु यदि काकुत्सं वक्ष्यामि परमप्रियं न दृष्टेति मया सीता तत् त्यक्षति जीवितं। तत्क्षणे एव सः जीवनं त्यक्षति रामः सीता न दृष्टा इति वार्तां प्राप्य। परुषं दारुणं क्रूरं तीक्ष्णमिन्द्रियतापनं सीतानिमित्तं दुर्वाक्यं श्रुत्वा स न भविष्यति, सः रामः न भविष्यति, सीता नास्ति, सीता न वर्तते तत्र इति श्रुत्वा न भविष्यति। तं तु कृच्छगतं दृष्ट्वा पञ्चत्वगतमानसं वृषानुरक्तो मेधावी न भविष्यति लक्ष्मणः, रामः न भविष्यति म्रियते। कृच्छ्रगतं रामं दृष्ट्वा लक्ष्मणोऽपि न भविष्यति, सोऽपि मृतो भवति। एवं तथा किं भविष्यति? विनष्टो भ्रातरो श्रुत्वा भरतोऽपि मरिष्यति, भरतं च मृतं दृष्ट्वा शत्रुघ्नो न भविष्यति। अत्र अर्थः सुलभः, रामलक्ष्मणौ न स्तः इति श्रुत्वा भरतः मरिष्यति, तच्छ्रुत्वा शत्रुघ्नोऽपि मरिष्यति, पुत्रान् मृतान् समीक्ष्य अथ न भविष्यन्ति मातरः, कौसल्या च सुमित्रा च कैकेयी च न संशयः। कौसल्या सुमित्रा कैकेयी इति राजमातरः न भविष्यन्ति, ताः अपि मरिष्यन्ति। एवम् एका विचाराणां परम्परा प्रचलति। अन्यत्रापि एवं चिन्तयति, यदि एषा वार्ता अहं सुग्रीवं श्रावयामि तरहि तत्र वानरसेनानां का गतिर्भविष्यति, सुग्रीवस्य तत्पत्न्योः तत्पुत्रस्य अङ्गदस्य का स्थितिर्भविष्यति इत्यादिकं सर्वं स्वयम् उपविश्य चिन्तयति हनुमान्। घोरमारोदनं मन्ये गते मयि भविष्यति, इक्ष्वाकुकुलनाशश्च नाशश्चैव वनौकसां वनौकसां राक्षसानाम्, एवञ्च इक्ष्वाकुकुलनाशः सम्भविष्यति, तत्र सर्वत्र कारणम् अहमेव भविष्यामि, यतोहि मया सीता न दृष्टा इति वार्ता श्राविता। एतस्य सम्पूर्णस्य सङ्घातस्य कारणम् अहम् एक एव भविष्यामि इति आत्मनि दोषारोपणं कृत्वा इदं सर्वं न सम्भवेत् तर्हि किं कार्यं, सीता तु न प्राप्ता, साफल्यं नास्ति मत्कर्मणि, तर्हि अधुना किं क्रियते मया इत्यपि चिन्तयति। आत्महननमेव एकमात्रो विकल्पः इति एकत्र चिन्तयति, अपरत्र नान आत्महननं शास्त्रविरुद्धम्। अतः अत्रैव यदा अन्यः कश्चन जन्तुः मां भक्षयेत् तद्वत् अत्रैव अवकाशं कल्पयित्वा तैः हत्वा मरिष्यामि इति आत्महननप्रयासः क्रियते। अर्थात् विचारस्य धारा प्रवहति तत्र हनुमतः मनसि, किन्तु तत्सर्वं विधूर्य अग्रे मया सफलता प्राप्तव्या, सीता अन्वेष्टव्या इति मत्प्राणानाम् आवश्यकता अत्र वर्तते। मत्प्राणाः धारणीया एव, निराशा निस्पृहा निर्वेदस्य अत्र अवकाशो न विद्यते इति स्वयं निश्चिनोति। अत्र अस्माकम् अवश्यं कश्चन पाठः वर्तते, यत् यत्र हनुमत्सदृशशक्तिमतां धीमताम् एषा स्थितिर्वर्तते, यत्र असफलतायाः अन्ते अस्माभिः यतः प्राणत्यागः आत्महरणमेव एकमात्र उपायः इति यत्र अस्माकं दृढनिश्चयो वर्तते, तादृशी स्थितिः केवलम् अस्मत्सदृशसाधारणजनानां न भवति, किन्तु धीमतां बुद्धिमतां वरिष्ठम् इति कथ्यमानस्य हनुमतः एव भविष्यति, तर्हि अस्माकं का वार्ता। किन्तु तत्र यथा धैर्यं धृत्वा अग्रे सफलता प्राप्तव्या,
मत् प्राणाः धारणीयाः इति सङ्कल्पं करोति, तद्वत् अस्माभिरपि स्वजीवने निर्वेदस्य अवकाशः यद्यपि विद्यते तथापि आत्महननपर्यन्तं विचाराणां धारा न प्रवर्तनीया। भवत् अग्रे तत्रैव उपविश्य चन्द्रकान्तौ किं विद्यते परितः इति अवलोकयन् हनुमान् अशोकवनिकां पश्यति। अशोकवनिका चेयं दृश्यते या महात्रुमा इमाम् अधिगमिष्यामि न हि इयं विचिता मया। अशोकवनिका अत्र वर्तते, तत्र गमिष्यामि, तत्र अस्ति न वा सीता इति परिशीलयामि इति निश्चिनोति। तत्रैव रामाय, सीतायै, लक्ष्मणाय, सर्वेभ्यो रुद्रेभ्यो मरुद्गणेभ्यो प्रार्थनाञ्च करोति इत्थं नमोऽस्तु रामाय सलक्ष्मणाय दैव्यै च तस्यै जनकात्मजायै, नमोऽस्तु रुद्रेन्द्र यमानिलेभ्यो, नमोऽस्तु चन्द्रार्कमरुद्गणेभ्यः इति प्रार्थनां विधाय अग्रे गच्छति मारुतिः। एवम् अशोकवाटिकायां प्रवेशं प्राप्य तत्र एकं जलाशयं पश्यति। अत्र कश्चन विशेषः, जलाशयं दृष्ट्वा हनुमान् मनुते यत् सन्ध्याकालसमये जानकी अत्र यदि अशोकवाटिकायां वर्तते तर्हि अवश्यमत्र आगमिष्यति। किमर्थम् आगमनम् इत्युक्ते सन्ध्याकालमनाः सन्ध्याकालं सन्ध्यां सन्ध्यावन्दनं समर्पयितुम् अत्र अवश्यम् आगमिष्यति। अनेन अस्माकम् अयमंशः स्पष्टः यत् तत्काले तद्देशे च स्त्रीणां सन्ध्यावन्दनादि नित्यानुष्ठानक्रमः आसीदिति। तत्र प्रमाणम् अयं श्लोकः, सन्ध्याकालमनाश्यामा ध्रुवमेष्यति जानकी नदीं चेमां शुभजलां, सन्ध्यार्थं वरवर्णिनी वरवर्णिनी श्यामा इमां शुभजलां सन्ध्याकालमनाः। सन्ध्याकालम् अत्र सन्ध्यावन्दनाविधेया इति धिया अत्र अवश्यम् आगमिष्यति जानकी इति प्रतीक्षते तत्रैव जलाशयस्य समीपे हनुमान्। दिश्या तत्रैव पार्श्वस्थजिंशुपावृक्षमूले सीता दृष्टा तेन हनुमता, तत्र सीतायाः अवस्था का इति वर्णयति अयं श्लोकः। ततो मलिनसंवीतां राक्षसीभिः समावृताम् उपवासकृशां दीनां निःश्वसन्तीं पुनः पुनः, ददर्श शुक्लपक्षादौ चन्द्ररेखामिवामलां। ददर्श शुक्लपक्षादौ शुक्लपक्षदिने आदिमे दिने चन्द्ररेखामिव अत्यन्तकृशां दीनां मलिनसंवीतां राक्षसीभिः समावृतां सीतां पश्यति दीनदीनतया। तत्र भत्स्यन्तीषु राक्षसीषु मध्ये सीता तेन दृष्टा। सां सीतां दृष्ट्वा हनुमतः प्रतिक्रिया द्रष्टव्यात्र। एतावता हनुमता केवलं रामः दृष्टः। एषा तत्पत्नी रामपत्नी सीता न दृष्टा। रामस्य रूपल् यौवनसौन्दर्यलावण्यादि रूपगुणाः रूपविशेषाः के इति सः जानाति स्म। भूलोकसुन्दरः अभिरामः रामः। किन्तु प्रथमवारम् अयं हनुमान् सीतां पश्यन् वर्तते। तस्य प्रतिक्रिया इत्थं वर्तते, एतावता मया चिन्तितं रामं परित्यज्य सीता एषा कथं जीवति, एषा स्थातुमेव नार्हति, यतोहि रूपगणसम्पन्नो मर्यादापुरुषोत्तमः रामः तस्याः पतिः। तं पतिं विहाय सा कथं प्राणधारणं करुते इति विस्मितः हनुमान् एतावत्पर्यन्तं। किन्तु सीतायाः रूपलावण्यसौन्दर्यादि रूपविशेषान् दृष्ट्वा स्वस्य अभिप्राये एव परिवर्तयति हनुमान्। कथमिव
दुष्करं कृतवान् रामो हीनो यदनया प्रभुः धारयत्यात्मनो देहं न शोकेन अवसीदति दुष्करं कुरुते रामो य इमां मत्तकाशिनीं सीतां विना महाबाहुर्मुहूर्तमपि जीवति एषा सीता तादृशी रूपवती सौन्दर्यवती यत् येनां विना रामः कथं जीवति इति विस्मितोऽहम् इति तस्य कथनम् अर्थात् दुष्करं कृतवान् रामः दुष्करम् अस्याः सीतायाः विरहः दुष्करः तथापि येनामेतादृशीं रूपवतीं गुणवतीं त्यक्त्वा जीवति खलु एतावत्पर्यन्तम् इति स्वविस्मयं प्रकटयति किन्तु अन्ततो गत्वा एतौ उभौ अपि तुल्यौ न केवलं बहिर्दृश्यमाणे रूपे अपि तु अनयोः गुणानामपि तौल्यं वर्तते इति चिन्तयन् एवं प्रकटयति तुल्यशीलवयोवृत्तां तुल्याभिजनलक्षणं राघवोर्हति वैदेहीं तं चेयमसितेक्षणा तुल्यशीलवयोवृत्तां वृत्ते शीले तुल्यौ येतौ तुल्याभिजनलक्षणम् अभिजनाः वंशपरम्परायाञ्च एतौ तुल्यौ एव इति निश्चिनोति एवञ्च अन्ततो गत्वा सीता कथञ्चित् दृष्टा खलु इति सन्तुष्टः हनुमान् अत्रैव अयं भागः समाप्यते अग्रे सुन्दरकाण्डे के के अंशाः प्रधानाः सन्ति तेषां विषये चर्चा प्रवर्तते अग्रिमे भागे स्वस्ति कवितार्किकसिंहाय कल्याणगुणशालिने श्रीमते वेङ्कटेशाय वेदान्तगुरवे नमः